ओम। मैं योगाचार्य प्रदीप थपलियाल। मैं आपको बताने वाला हूँ आज भस्त्रिका प्राणायाम के बारे में। भस्त्रिका प्राणायाम किसके लिए लाभदायक है और कौन व्यक्ति इसको सावधानी पूर्वक कर सकता है, इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। और हम ये भी बताएंगे इसको किस तरीके से किया जाता है। तो हम इसके बारे में थोड़ा आपको डिटेल से बताएंगे। तो किसके लिए लाभदायक है, खांसी जुखाम इत्यादि लगा है आपको तो उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आजकल जैसे कोरोना काल है उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। और साइनस की प्रॉब्लम के लिए भी, किसी को जो सुगंध है वो तेज़ आती है, किसी को आती नहीं, तो उसके लिए भी फ़ायदेमंद है। साइनस की प्रॉब्लम के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। फेफड़ों के लिए, फेफड़ों को सबल करता है। हृदय रोग के लिए भी फ़ायदेमंद है। और किसी को सर दर्द हो रहा हो, माइग्रेन जिसे कहते हैं, वो भी हो रहा हो तो उसके लिए भी फ़ायदेमंद है। बाकी आपके लिए, जैसे इस व्यक्ति को इसके सावधानियाँ बरतते हैं। उच्च रक्तचाप वालों को क्या करना चाहिए, सावधानी पूर्वक करना चाहिए। उसको बताएंगे किस प्रकार से उसको करना चाहिए, उसका तरीका उसको बताएंगे, माने उसको किस गति में करना चाहिए उसे। और जो जिसे हर्निया हो और अल्सर हो किसी के पेट में, तो उसे ये प्राणायाम नहीं करना चाहिए। मिर्गी और मिर्गी के दौरे पड़ते हो तो उसको ये प्राणायाम नहीं करना चाहिए। तो आज इतनी बात। और हम आपको अब इसके जो प्राणायाम होता है उसके 4 अंग होते हैं मुख्य रूप से: पूरक, रेचक, अंतःकुंभक और बाह्य कुंभक। पूरक श्वास लेने को कहते हैं, रेचक श्वास छोड़ने को कहते हैं, अंतःकुंभक श्वास अंदर ही रोकने को अंतःकुंभक कहते हैं, और श्वास को बाहर करने को बाह्य कुंभक कहते हैं। तो महर्षि पतंजलि ने इसी के बारे में भी चर्चा की है। उन्होंने इसीलिए 4 प्राणायामों के बारे में चर्चा की है। ठीक है, तो उन्होंने 4 प्राणायामों के बारे में चर्चा की है। अगर आप जिस प्रकार से मैं करा रहा हूँ इस तरीके से करते हैं तो आपको निश्चित ही फायदा मिलेगा इस प्राणायाम में। तो अब हम आसन की ओर चलते हैं, वो आसन की ओर, प्राणायाम की ओर चलते हैं। किस प्रकार से हम उस आसन में बैठेंगे और किस प्रकार हम प्राणायाम करेंगे, अब उस ओर चलते हैं। तो अब हम आपको इस प्राणायाम की 3 तरीके से कर सकते हैं आप: मंद तरीके से, मध्यम और तीव्र तरीके से। आज हम करेंगे मंद तरीके से करेंगे। तीनों तरीकों से आपको मैं बताऊंगा, डेमो दे दूंगा। तो आप अभी हम करेंगे मंद तरीके से। तो इसको आप कर सकते हैं 12 बार करेंगे तो एक चक्र आपका पूरा हो जाएगा। तो हम करेंगे 5 चक्र, तो 12 गुणा गया 5 बराबर 60। तो 60 बार अगर हम इसे करेंगे तो आपको निश्चित ही फायदा मिलेगा। तो किस तरीके से करते हैं, दोनों हाथों को ऊपर कर लेंगे। जैसे मंद गति से करेंगे तो इस तरीके से हम करेंगे। जैसे एक चक्र पूरा हो गया तो फिर क्या करेंगे, श्वास को अंदर लेंगे, पुनः श्वास को बाहर कर लेंगे। एक चक्र आपका पूरा हो गया। फिर दूसरे चक्र के लिए फिर श्वास को अंदर और पुनः श्वास को बाहर कर लेंगे हम, फिर श्वास को बाहर। ठीक है, 2 चक्र पूरे। फिर तीसरे चक्र के लिए सीधे हाथ ऊपर, फिर ऐसी श्वास को अंदर, फिर श्वास को बाहर। ठीक है, 3 चक्र हमारे पूरे हो गए भाई। फिर चौथा चक्र वैसे ही, ऐसी चौथा चक्र पूरा। फिर श्वास को अंदर, पुनः श्वास बाहर कर लेंगे। फिर 5वां चक्र, दोनों हाथ ऊपर, फिर श्वास को अंदर, पुनः श्वास बाहर कर लेंगे। तो आप इस तरीके से करेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। अब हम बता दें मंद गति से कैसे करें। जैसे उच्च रक्तचाप वाले हैं
वो किस तरीके से कर सकते हैं, या दमा संबंधी समस्या है वो किस तरीके से कर सकते हैं। वो मंद गति से करेंगे, ऐसे। इस तरीके से करेंगे। और मध्यम गति से किस प्रकार से कर सकते हैं, जैसे मध्यम गति से इस तरीके से मध्यम गति से कर सकते हैं हम। और तीव्र गति से, जैसे अभी हमने तीव्र गति से किया, तो तीव्र गति से उसी प्रकार इस प्रकार से तीव्र गति से भी कर सकते हैं। तो अलग अलग व्यक्तियों के लिए अलग अलग प्राणायाम के टाइप बताए गए हैं। तो इस तरीके से आप करेंगे तो आपको निश्चित ही फायदा मिलेगा। और आप हमारे चैनल पे योग प्राणायाम के बारे में भी जानकारी ले सकते हैं, और रोग के अनुसार आसन या प्राणायाम उसके बारे में मैं समय समय पर वीडियो बनाते रहता हूं। तो हमारे चैनल पे योगाचार्य प्रदीप थपलियाल नाम से मैंने चैनल बना रखा है, उसको सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक भी करें। इसी के साथ ओम ओम ओम।